दोस्तों ये हो गया हीरो सुपर स्प्लेंडर। इधर से हम खोल देते हैं ना, इधर ये सब बोल खुलना पड़ेगा। मैग्नेट सेट का बोल 8 नंबर बोल खुल के देखिए हम इसको ऑयल प्लेट को ई करेंगे, ठीक है ना। मैग्नेट ओपन करते फिर फंसाएंगे हम लोग टाइमिंग चेन सुपर का। सुपर ग्लैमर सिम होता है। तो दोस्तों ये बहुत पुराना पार्ट हो गया। इतना का हम देखते हैं 270 का तो MRP आई है, हम मानते हैं 2018 का पार्ट है, ठीक है ना। दुकान में था रखा हुआ तो यही तो लगाते। मेरे को आइडिया है जो 1-2 पीस होगा, मिला तो 1 ही पीस मिला। चलो बहुत पुराना माल है, ये अच्छा भी होगा। तो फटाफट से हम लोग मैग्नेट ओपन करते हैं, टाइमिंग चेन बदलते हैं, ठीक है ना। अक्सर सुपर ग्लैमर का टाइमिंग चेन जल्दी खराब नहीं होता है दोस्तों, बहुत कम खराब होता है, बहुत कम। फिर भी गाड़ी का करीब 8 साल हो गया, 8 साल बाद चेंज करते। लूज हो गया बहुत, इधर से देखें बहुत लूज हो गया। तो अगर हम चाहेंगे तो टेंशनर में 13 नंबर नाट वेल्डिंग कर देंगे, चलेगा। मगर ठीक है ना, ज़्यादा लूज हो गया चलेगा, फिर भी चलेगा। मगर पिकअप में प्रॉब्लम हो गया एकदम 90%। पहले हम एक गाड़ी में दिए थे गले में, पिकअप में थोड़ा प्रॉब्लम हो गया। उनको बोले 1 घंटा टाइम लगेगा और बदलना पड़ेगा, करीब 400 के आसपास खर्चा होगा, ऐसा बोले हम। का दोस्तों 300 रुपया खरीदे अभी, 300 रुपया एक पैकिंग लगेगा। तो दोस्तों 100 रुपया का नहीं बचेगा बेटा, फिर भी 100 रुपया हम कम ही बता दें, 400 रुपया। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से हम लोग खोलते हैं इसको, ठीक है ना। कहीं मैं अभी अकेला हूँ, अंदर में काम करता है मेरा आदमी इधर, ठीक है ना। ये फुल सर्विस हो रहा है, उधर काम होता है। कहीं मेरे को अभी ये गाड़ी का काम अकेला करना है। तो फटाफट से हम लोग चेंज करते हैं टाइमिंग चेन, खुलते हैं इसको। तो दोस्तों देखिए इधर से ये मैग्नेट कवर का गैस्केट काट गया, मतलब पैकिंग, ठीक है ना। ये अभी देखिए ऐसे फंसाएंगे 7 नंबर बुटेंडर, यहाँ पे कोई चीज़ फंसेंगे और खोल लेते हैं मैग्नेट का, टाइमिंग चेन निकालते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कहीं इस चैनल में बाइक का रिलेटेड मिल जाएगा, हर एक वीडियो मिल जाएगा, ताकि रिपेयर छोटा हो ताकि बड़ा हो, कौन सा पार्ट्स का दाम कितना कितना हम मजदूरी लेते हैं, हर चीज़ बताइए। मतलब कहीं पर 10-20 रुपये कम बेस हो सकते हैं, हम मानते हैं। जैसे हम लोग का एरिया में जैसा अभी चल रहा है बजाज शोरूम में, कल भी एक गाड़ी का सोकल लगे 220 का, तो MRP से 70-80 रुपया ज़्यादा लिया, बोलता है दाम बढ़ गया। तो ऐसा सिस्टम चलता है, कहीं पे हो सकता है नहीं लेता है, तो हम लोग कह रहे में लेता है, तो कम बेस हो सकता है। मानते ज़्यादा नहीं होगा, 50-100 रुपये का आसपास होगा, ठीक है ना। तो दोस्तों फटाफट से इसको खोलते हैं। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा। कई इस चैनल में बाइक का रिलेटेड वीडियो हमेशा आते रहता है। तो दोस्तों फटाफट से इसको करते हैं ओपन। तो दोस्तों कुछ दिन पहले हम लोग गए थे नॉर्थ सिक्किम घूमने के लिए बाइक लेके, ठीक है ना। 4-5 बहुत इंजॉय हुआ और बहुत सारा वीडियो हम डाले और भी है, तो वीडियो मिस नहीं कीजिएगा दोस्त। तो दोस्तों का अंदर में काम कर रहा है, ठीक है ना। हम अकेला ये सब खुलते हैं, अभी थोड़ा टाइम लगेगा, धीरे धीरे हम कोशिश करेंगे, हर एक चीज़ दिखाएंगे आप लोग को, ठीक है ना। ये हो गया टाइमिंग चेन सुपर का, ये ओरिजिनल टाइमिंग चेन हो गया, बहुत पुराना है, 2018 का पार्ट से, ठीक है ना। ये हम लोग का दुकान में रखा हुआ था। तो दोस्तों साइड में गाड़ी उड़ी चलता है, साउंड भी आता है इसे। तो फटाफट से हम काम शुरू होता है। देखा अंदर में काम हो रहा है, कौन सा गाड़ी देखे दिखाई देगा ना शायद बैकलाइट से, तो पता चल गया शायद हीरो ग्लैमर है। तो दोस्तों हाईवे में गाड़ी भी चल रहा है। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा। का इस चैनल में बाइक का रिलेटिव पर डे का 1-2 वीडियो आते रहता है, पर डे का 1-2 वीडियो, ठीक है ना। कभी अगर कोई मजबूरी में फंस गया नहीं बना पाए अलग बात है दोस्तों, नहीं तो दूसरा दिन 2-3 वीडियो आ जाता है एकदम पक्का। हम कोशिश करते हैं 2 वीडियो देने के लिए। तो दोस्तों टाइमिंग चेन पैड भी फंसाएंगे और बाद में पहले टाइमिंग चेन फंसाना होगा। तो दोस्तों बहुत आदमी कमेंट करता है थोड़ा सा जैसा 10 मिनट का वीडियो हो गया 1-2 मिनट चल देखता है, बोलता है इतना कीमत कितना। दोस्तों कितना आदमी को हम रिप्लाई देंगे, ठीक है ना। तो वीडियो फुल देखिए, हर एक चीज़ बता देते हैं। तो दोस्तों करीब 300 रुपये इसका कीमत है, टाइमिंग चेन का कीमत है ओरिजिनल 300 रुपया, ठीक है ना। एक मैग्नेट सेट का पैकिंग भी लगे हो गया, देखिए पैकिंग का 50 रुपया, तो कितना हो गया 350 हो गया ना। 500 में फिटिंग हो जाएगा, फिर चलते रहेगा बहुत दिन। ये नहीं भी चलेगा तो 3 से 5 साल, 3 साल 5 साल ऐसा चलता है। कभी कभी हो सकता है कोई आदमी लगा 6 महीना साल भर में खराब हो गया,
तो अलग बात है, वो हो सकता है 100 में से 1-2 माल ख़राब निकल जाता है, ये हम मानते हैं, मगर 3 साल 5 साल चलेगा। ये पिस्टन नहीं है दोस्तों, बोरिंग थोड़ा अल्टर कर दिया, 2 महीना 6 महीना में धुआं मारना शुरू हो गया। ये तो बोरिंग का मामला नहीं है, टाइमिंग चेन है दोस्त। तो एक हाथ में मेरा कैमरा है दोस्त, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। देखिए आदमी अंदर में काम करते हैं, एक हाथ में कैमरा है, तो हमको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, तो हम फंसा लेते हैं, ठीक है ना। तो पहले दोस्तों हम फंसा लेते हैं, पूरा कैमरा हम साइड करते हैं, तो दोस्तों फंस चुका है, ठीक है ना। का ये किला है हम, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो रहा है दोस्त। तो दोस्तों टाइमिंग चेन का पेड हो गया ऊपर वाला, ठीक है ना। तो फटाफट से हम लोग फंसाते हैं। तो देखिए कैसे फंसाएंगे, ठीक है ना। ऐसे थोड़ा सा टेढ़ा किया, टेढ़ा करने के बाद थोड़ा सा अप एंड डाउन करना पड़ता है, लाइन में आ जाएगा, अपने बैठ जाएगा। तो दोस्तों हाईवे में गाड़ी बहुत चल रहा है, तो फिर ऊपर से देखिए एक पत्ती भी है, 8 नंबर एक बोल भी लगेगा, फंसाते हैं। काय दोस्तों थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें, काय हम अकेला काम कर रहे हैं, फिर एक हाथ में मेरा कैमरा भी है, ठीक है ना, और अंदर में काम चल रहा है। तो दोस्तों हम जो हिलाते देखे थोड़ा अप एंड डाउन होता है ना, अप एंड डाउन होने का मतलब ये टाइमिंग में आ गया। ये देखे ये पॉइंट जो है सीधा आएगा, जैसा मैग्नेट लॉक वैसा पॉइंट आएगा, इसका मतलब टाइमिंग सही में आ गया। तो दोस्तों देखिए ये हो गया टाइमिंग चेन, पुराना वाला नया वाला फंस चुका है एकदम बिल्कुल सही, इधर निशान इधर निशान, मतलब मैग्नेट लॉक और टाइमिंग चेन का स्पीड बिल्कुल सक्सेस। तो अभी हम क्या करेंगे, मैग्नेट फंसाएंगे, ठीक है ना दोस्तों। तो इधर कंप्लीट आप फंसाएंगे हम लोग क्या दोस्तों, रिसीवर भी डाल दें, मैग्नेट कवर का पैकिंग लग गया, घिसकिट भी बोल सकते हैं। तो दोस्तों एक हाथ में मेरा कैमरा है, फिर बोलते थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। ये हो गया टाइमिंग चेन, ये कंप्लीट हो गया। तो अभी मैग्नेट कवर को लगा दे, ठीक है ना। चलो भाई फांसो फांसो, बिल्कुल हम साफ सुथरा कर ले इसमें। चलो भाई फांसो फांसो, फंस जाओ फंस जाओ। तो दोस्तों फंस गया है, लाइन में आ गया। अगर गाड़ी वाला हम मुझे बोलेगा तो ऐसा बना दो ताकि बाहर से कोई आदमी को जल्दी पता ना चले, ठीक है ना। देखिए हम लोग टाइट कैसे गए, यहाँ पे कोई चीज़ फंसा दिए, ठीक है ना, मैग्नेट में। और जैसे हम टाइट कर दिए 70 नंबर बूट हैंडल से, तो अगर कोई गाड़ी वाला बोलेगा क्या, तो ऊपर से हम बेलेट से काट देंगे, पैकिंग जल्दी मालूम नहीं चलेगा, ठीक है ना। बिल्कुल बोलेगा क्या ये सील पैक है। गाड़ी वाला थोड़ा दूसरा टाइप का बोले बना दो, टाइम नहीं है, हड़बड़ी करता है। चलो टाइट करो। हाँ मारो, पिकअप दो थोड़ा, बंद करके फिर मारो। इस चाबी कौन ऑन करेगा, थोड़ा पिकअप दो, हल्का हल्का पिकअप दो, हल्का हल्का पिकअप दो। तो दोस्तों इसका काम बिल्कुल सक्सेस हो गया। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर